नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेंद्र गुप्ता एक बार फिर आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल होम्योपैथी एनलाइटन। तो ये एक 4.5 साल की बच्ची का केस है और इसकी लंबे समय से खांसी के साथ उल्टियां आती हैं, भूख बिल्कुल नहीं लगती है इसको। तो इसकी माँ बताती है जी इसको 2 महीने से उल्टियां और खांसी हो रही है। मैं इसको काफ़ी डॉक्टरों को दिखा चुकी हूँ पर किसी भी डॉक्टर के किसी भी दवाई से इसको बिल्कुल जरा सा भी आराम नहीं आया है। तो मैं पूछता हूँ आखिर वो एलोपैथिक डॉक्टर इसको क्या बीमारी बता रहे हैं। वो तो कुछ भी नहीं बताते हैं, कहते हैं सब कुछ नॉर्मल है, 1 हफ्ते की दवाई देते हैं, कहते हैं कि अगर 1 हफ्ते में इसको आराम आ गया तो ठीक है, नहीं तो आप इसको अस्पताल में दाखिल करा देना। तो इसको अस्पताल में दाखिल क्यों कराना चाहते हैं डॉक्टर लोग? क्या डायग्नोसिस क्या है उनका? कहते हैं बच्चे में कमजोरी है इसलिए इसको खाना नहीं पच रहा है। खाना नहीं पच रहा है तो इसको खांसी आ रही है इसको। तो पर ये एक दिन में कितनी बार लैट्रिन जाती है? ठीक ही जाती है, एक बार सुबह जाती है और कभी कभी एक बार शाम को जाती है, तो लैट्रिन की भी कोई समस्या नहीं है इसको। तो मैं इससे फिर पूछता हूँ फिर इसको किस कारण से वो अस्पताल में दाखिल करवाना चाहते हैं। कहते हैं बच्चे में कमजोरी है, दाखिल नहीं किया तो और भी ज्यादा कमजोरी आ जाएगी। इसको दिन में 5-6 बार उल्टियां आ जाती हैं। इसकी माँ अब ये बताते खांसी के साथ उल्टी आती है। तो खांसी के साथ उल्टी आना गैस्ट्रिक प्रॉब्लम नहीं है ये। तो ऐसा कितने दिन से चल रहा है इसको? 2 महीने हो गए जी। 2 महीने से हर रोज 6-7 उल्टियां कर देती है क्या ये? हाँ, ये दिन में सोए हुए, रात को सोए हुए, या जब भी सोकर उठेगी या मैं इसको उठाऊंगी तो ही खांसी छिड़ जाती है, और अगर खांसते खांसते उल्टी आ जाती है तभी इसकी खांसी रुकती है। तो इसका मतलब है कि इसको नींद से जागने पर खांसी आती है? नहीं, खांसी तो वैसे भी आती रहती है, पर जब ये नॉर्मल सोकर भी उठती है तो भी इसको खांसी से उल्टी आ ही जाती है, और रात को तो बहुत ज्यादा खांसी और उल्टियां आती हैं। जब इसको खांसी आ रही होती है तो ये कैसा बर्ताव कर रही होती है? उस समय इसका स्वभाव कैसा होता है? उल्टी आती है, बस उल्टी डाल देती है, आंखों से पानी बहता रहता है, रोने लग जाती है कि उल्टी आ रही है, चिड़चिड़ी बहुत ज्यादा हो गई है। तो ये माँ को इसको बहुत ज्यादा तीखी समझ नहीं है। तो ये क्या चाहती है, मतलब किस बात पे चिड़चिड़ी हो जाती है ये? जी हर बात की जिद करना, बेवजह रोना। जैसे अगर बिजली चली गई तो रोना शुरू कर देगी, बिजली क्यों चली गई। तो मैं पूछता हूँ क्यों, इसको डर लगता है क्या अंधेरे में? नहीं, इसे डर नहीं लगता, बस इसलिए ही कि बिजली क्यों चली गई, बिजली को नहीं जाना चाहिए था। जैसे बच्चे में बिना मतलब की जिद होती है ना जी, वैसे जिद करती है बस ये, इसको कोई मतलब नहीं होता जिद का। तो मतलब टीवी बंद हो जाता है इसलिए रोती है क्या ये? हाँ, जैसे काम वाली काम कर रही हो, घर में वो पोछा लगा रही है काम वाली, अगर उसने बोल दिया कि बुढ़िया गुड़िया थोड़ा साइड में हट जाओ तो बस छिड़ जाएगी, रोने लग जाएगी, उसने मुझे क्यों बोला। अब ये बीमार होने से पहले ऐसी नहीं थी क्या? पहले भी ये थी, पर ये अब बहुत ज्यादा हो गई है। इसके बर्ताव में बहुत ज्यादा चिड़चिड़ापन आ गया है। माँ ये सब कुछ बताते हुए काफी दुखी नजर आ रही है, जैसे तो वह इस बच्चे के स्वभाव से बहुत ज्यादा तंग है। तो मैं कहता हूं फिर आप इसको कैसे संभालते हो? जैसे आप समझिए कि हम इसके माँ बाप हैं, पर यह हमारे पास बिल्कुल नहीं आती। इसे लगता है कि अगर मैं मम्मी पापा के पास जाऊंगी तो ये मुझको मारेंगे। ज्यादातर ये अपने दादा दादी के पास रहती है। जैसे डॉक्टरों ने इसे ठंडा पानी पीने के लिए मना किया हुआ है, इसलिए हम लोग इसको ठंडा पानी पीने को नहीं देते हैं, पर इसके दादा दादी इसको ठंडा पानी दे देते हैं। तो इसलिए मतलब हम लोगों ने काफी कोशिश की है कि ये बच्चा हमारे पास आए, हमारे साथ बात करे, खेले, पर कुछ नहीं, हमारे पास तो आती नहीं है, बस अपने दादा दादी के पास रहती है। तो मैं पूछता हूँ भाई क्या इसका ऐसा बर्ताव अभी 2 महीने से हुआ है कि ये आपके पास नहीं आती है, या ऐसा स्वभाव पहले से ही था? हाँ, अभी 2-3 महीने से ही तो हुआ इसका ऐसा स्वभाव। इसका मतलब है जो इसकी मांग पूरी करता रहे ये उसके पास जाना चाहती है। हाँ, कोई भी हो इसकी मांग पूरी करेगा ये उसी के पास जाएगी। तो मैं पूछता हूँ फिर स्कूल में इसका बर्ताव कैसा है? इसकी मैडम कह रही थी कि जो स्कूल में तो बिल्कुल नॉर्मल रहती है, वहां तो किसी से भी झगड़ा नहीं करती है।
नहीं, वहां बिल्कुल ठीक रहती है जी, किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करती है। अब मैं बच्चे से बात करता हूं भाई, क्या स्कूल में तुम मैडम का कहना मानती हो बेटा? गर्दन हिलाकर हाँ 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 अच्छे से जवाब देती है। क्या वहां मैडम तुमको ठंडा पानी पीने को देती है? अब फिर मतलब वो जवान से नहीं बोल रही है, सिर्फ हाँ ना ही ऐसे गर्दन हिलाकर दे रही है। तो फिर कैसा पानी देती है? गर्म। क्यों, वहां गर्म पानी में तुमको, गर्म पानी पीने से तुम्हें गुस्सा नहीं आता क्या? नहीं। अब रोगी रोने जैसी शक्ल बनाए हुए है, बोलकर कोई जवाब वो दे ही नहीं पा रही है, जैसे तो ना कहने में भी उसको डर लग रहा है। क्यों, वहां गुस्सा क्यों नहीं आता? क्या ये मैडम तुम्हारी पिटाई कर देगी? क्या बात होती है ऐसी? तो इसकी माँ बताती थी इसको उल्टी आती है, तो कभी तो इसको देखकर मैं भी रोने लग जाती हूं। अब माँ रोने लगती है तो उससे हमें तो कोई फर्क पड़ेगा नहीं ना। तो बच्चा गर्दन मोड़कर माँ की तरफ देखता है, पर मुझे जवाब देने के लिए या तो नीचे या इधर उधर देखने लगता है, जैसे तो उसमें मुझसे नजरें मिलाने की हिम्मत नहीं हो रही है, वो घबरा रही है। तो मैं कहता हूं वहां पर मैडम से तुम क्यों कहते हो कि मुझको गर्म पानी नहीं पीना चाहिए, मुझको ठंडा पानी चाहिए? अगर आप मैडम से ठंडा पानी मांगोगे तो मैडम फिर क्या करेगी तुम्हारे साथ? क्या मैडम तुम्हारी पिटाई करेगी? फिर गर्दन हिलाकर कहती है नहीं करेगी, पिटाई नहीं करेगी, यानी पिटाई का डर नहीं है इसको। तो फिर मैडम क्या करेगी? अगर तुम मांगोगी तो क्या मैडम तुमको ठंडा पानी पीने देगी? पर जब इसकी गर्दन इस प्रकार हिल रही है, जैसे तो उसको मालूम है कि वो झूठ बोल रही है, यानी हाँ कहते समय उसमें वो आत्मविश्वास उसकी गर्दन झलकाने में नहीं है कि जो पक्के तौर पे कह सके। तुम स्कूल में जिद नहीं करती हो क्या? क्या केवल घर पर जिद करती हो? तो माँ इसकी तुरंत कहती है, तुरंत उसको डांटती, झूठ बोलती है। माँ फिर मुझसे कहना शुरू करती है, एक तरफ तो ये इतनी उल्टियां करती है और दूसरी तरफ तो भूख का इसमें नामो निशान नहीं है। एक और ये कहती रहती है मेरे पैरों में दर्द होता है। और मैं पूछता हूँ पैरों में दर्द शुरू से ही होता है या अभी होने लगा है? अभी एक हफ्ते से दर्द बताने लगी है जी। इसको 15-20 दिनों पहले काफी बुखार आया था, उस वक्त इसको हमने अंग्रेजी दवाई दी थी तो ये नॉर्मल हो गई थी, और इसको खांसी और उल्टियां तो थम ही नहीं रही हैं। मैं खुद इससे बहुत तंग आ चुकी हूं, क्योंकि मुझे भी अब 7वां महीना चल रहा है, मतलब इस मदर इज प्रेग्नेंट। मतलब आपको अभी ये केवल एक ही बच्चा है क्या? हाँ हाँ। जब ये स्कूल से आती है तो घर पर कुछ काम वगैरह करती है या नहीं करती है आपके साथ? नहीं करती। घर आते ही सबसे पहले या तो एसी का बटन चालू, टीवी का बटन चालू, बस ये 2 चीज करती है। जब इसके दादा घर पर रहते हैं तो उनसे फरमाइश करती रहेगी कि मुझको चिप्स खाने हैं, मुझे चिप्स खाने हैं, बस वो भी इसको लेकर चल देते हैं बाजार। मैं इसको कहती हूँ पहले खाना खा ले, दूध पी ले, तो बस नहीं, कहती है मैं बाजार से पहले वो सब लाऊंगी फिर खाना खाऊंगी। इसको दही पसंद है, पहले दही के साथ रोटी खा लेती थी, पर अब मैं इसको खांसी के कारण दही नहीं देती हूँ। तो मैं इसको समझाता हूँ भी ठंडी दही मत दो, ताजा जमी हुई दही दे दो, तो वो इसको नुकसान नहीं करेगी। इसको खांसी खाने पीने की वजह से नहीं हुई है, ये खांसी किसी वजह चीज से, इसको एलर्जी की वजह से है, इसलिए इसको लंबे समय तक इलाज की जरूरत है। तो जब खांसी बिना किसी निदान के 2-2.5 महीने इतने लंबे समय चल जाए, तो वह किसी दवाई से भी ठीक ना हो रही हो, तो हमारी होम्योपैथी के अनुसार इसको हम पुराना रोग यानी क्रॉनिक डिजीज मानते हैं, इसलिए इसका इलाज काफी लंबे समय तक चलेगा। मैं इसको कहता हूं बेटा अपना नाम बताओ बच्चे, बस ऐसे कर दे, नहीं बताना उसको। तो ये तो जैसे बदतमीज बच्चे करते हैं ऐसी हरकत है। तो वो कहते हैं डॉक्टर साहब इसमें बच्चों वाली तो कोई बात है ही नहीं। अब ये बहुत सब लोग इसके आए हुए हैं, मौसी वगैरह जो भी इसके साथ आए हुए हैं, वो सब इसको बड़ा प्यार से समझाते हैं। तो ये बहुत देर के बाद नाम बताती है, तन्नू। जैसे बच्चे खिलौने से खेलते हैं, ये तो 2 मिनट खिलौनों को ऐसे ऐसे देखेगी, बस फिर जोर से इधर उधर फेंक देगी। तो मतलब ये खिलौने को तोड़ना चाहती है क्या? नहीं नहीं, तोड़ना नहीं चाहती है, बस 2 मिनट में ही इसका मन भर जाता है
तो उसको फेंक देती है। फिर इसको नया खिलौना चाहिए, इसे रंग का डब्बा दिलाती हूँ तो बस 2 दिनों में सारे रंगों को तोड़ फोड़ के फेंक देती है। तो मैं इससे पूछता हूँ इससे टूट जाते हैं, ये कोई जानबूझ के थोड़ी तोड़ती होगी। तो इसकी माँ बताती है ये उनको जानबूझकर तोड़ती है। जैसे इसने किसी का मोबाइल देख लिया तो चाहे मैं इसको वैसा ही मोबाइल दिखा दूं, पर इसे तो दूसरों का ही मोबाइल चाहिए। मतलब इसको नई नई बल्कि जो दूसरों के पास चीजें हैं वो चाहिए। और अगर मैं किसी बच्चे से प्यार से बोलूंगी तो फिर तो ये बहुत हाइपर हो जाती है, मतलब इसको उससे जलन हो जाती है। तो फिर उस जलन में दूसरे के बच्चे के साथ ये क्या करती है, उसको मारने लगती है, उसको छुड़ाना मुश्किल हो जाता है। मतलब क्या ये चाहते हैं कि आप केवल इसी को प्यार करें? मैं इसको प्यार करती हूं पर ये दूसरे बच्चों को प्यार नहीं करने देती। मैं इसे प्यार करने की कोशिश करती हूं पर यह तो मेरे पास फिर आती नहीं है। अब माँ को तो लगता है ना कि उसका बच्चा उसके पास आए, उससे प्यार करे, वो बच्चे को प्यार करे, पर नहीं, ये तो आती ही नहीं है मेरे पास। मैं रात को इससे इतनी जिद करती हूँ कि तन्नू मेरे पास सो जाना बेटा, इसे इतने प्यार से बुलाती हूँ पर नहीं आती है। पूरे दिन चाहे मेरे साथ रहे पर रात को सोएगी अपने दादा दादी के साथ। पता नहीं क्यों ऐसे वो दादा दादी इसके साथ क्या करते हैं वो। तो मैं ही जानना चाह रहा हूँ क्यों दादा दादी के साथ ही क्यों सोना चाहती है। तो इसकी माँ बताती है शायद इसलिए कि वो इसकी जायज नाजायज सारी मांगे पूरी करते हैं। मतलब साफ है कि आपको इसको थोड़ा खतरा नजर आता है कि ये मेरे को डांट देगी मम्मी। थोड़ा बहुत नहीं, इसको तो बहुत रहता है खतरा। इसका मेरे से तो मोह बिल्कुल है ही नहीं, बहुत ही कम हो गया है। जैसे तो मैं इसको बुलाती हूँ कि तन्नू आ जा, खेल खेल में पढ़ाई करेंगे, पर ये नहीं आती। किसी तरह मन करके बिठाऊंगी तो दादा दादी नजर आते ही उनके पास से फिर भाग जाएगी। मतलब ये है कि जब तक दादा दादी सामने नहीं होते तो इसको आपका डर रहता है और पढ़ाई करती है, पर उनको देखते ही इसका डर निकल जाता है कि मुझे बचाने वाले आ गए हैं। वहां ये अपने को सुरक्षित समझते हैं। माँ कहते डर नहीं रहता, बस आराम से पढ़ती रहती है, पर उनको दिखाई देते ही ये उनके पास भाग जाती है। ना तो इसको भूख लगती है, ना ये दूध को मुंह लगाती है। इसको स्कूल के लिए एक रोटी देती हूं तो वो भी घर वापस ले आती है। इस पूरे केस में बच्ची बड़ी घबराई हुई सी इधर उधर देख रही है, चीजों को छेड़ रही है, जैसे तो उसे इन चीजों के बारे में जानने की जिज्ञासा हो। अब इतना सारा वार्तालाप जो मदर के साथ हुआ, सब कुछ हुआ, तो उससे हमें उतना ज्यादा नहीं चला क्योंकि मदर अपनी बातें बता रही है। तो बच्चे के जो हाव भाव हमें सामने दिख रहे हैं तो वो घबरा सा है कि कहाँ फंसा हुआ हूं मैं। तो उसको देख के हमने प्रिस्क्रिप्शन दिया है। तो कुछ रूब्रिक हैं जो मैं आपको बता रहा हूं। क्यूरियस, बच्चा जगह जगह देख रहा है, कभी सामान की तरफ, कभी डॉक्टर की तरफ, कभी कमरे में चारों तरफ, परंतु वो अपनी माँ और बड़ी मौसी की तरफ बिल्कुल ध्यान नहीं दे रही है, जबकि माँ उसके बारे में ही डॉक्टर को सब कुछ बता रही है। पर ये माँ क्या बोल रही है तो बोलती रहे। तो जेलसी, चिल्ड्रन न्यू बॉर्न गेट्स ऑल द अटेंशन। तो माँ अगर किसी दूसरे बच्चे को प्यार करने लगे, मतलब दूसरा बच्चा तो तभी आएगा ना, तभी प्यार करेगी, तो ये हाइपर हो जाती है, बच्चे को मार कर माँ की गोदी से भगा देना चाहती है। एक और रूब्रिक है अनग्रेटफुलनेस अवेयरिस फ्रॉम। मतलब जो लोग इसको चीजें देते हैं, जैसे दादा दादी चीज देते हैं इसको, तो ये केवल उन्हीं के पास जाती है। माँ बाप इसके पास नहीं जाते, माँ बाप के पास ये नहीं जाती है, क्योंकि वो लोग इसके ऊपर तरह तरह के रोक लगाते हैं, प्रतिबंध लगाते हैं। एक और रूब्रिक है एंटिक्स प्ले चिल्ड्रन इन। मतलब तरह तरह की शक्लें बनाती है, कभी जीभ बाहर निकाल रही है, कभी कुछ और हरकत कर रही है, और सबको ध्यान भी इसका है कि भाई कोई मेरे को देख रहा है, मजा ले रहा है। एक और रूब्रिक है ट्रूथ टेलिंग द प्लेन ट्रूथ। अब जितने भी सवाल मैंने इससे किए थे उसने बिल्कुल सही एकदम हाँ ना गर्दन हिला के सही जवाब दिए। तो जब स्कूल के बारे में पूछा जाता है तो बिना किसी लाग लपेट के साफ साफ बता देती है कि स्कूल में वो गर्म पानी पीती है, आदि आदि। एक और रूब्रिक है इरिटेबिलिटी चिल्ड्रन इन। ये नौकरानी से चिढ़ जाती है कि बच्चों को जलन के कारण वो मारने लगती है, दोनों बातें। जेलसी क्राइम टू।
दूसरे बच्चे से जलन के कारण उनको मारती है ये। जेलेसी, रेज विद, दूसरे बच्चों से जलन के कारण उनको मारती है, हाइपर होकर उनको मारती है। टच्ड, इम्पेल टू टच एवरीथिंग, मतलब क्लिनिक में रखे हुए सब सामान को छू कर देख रही है, उसको समझने की कोशिश कर रही है कि क्या चीज़ है, और फिर नई चीज़ की तलाश में लग जाती है। एक खिलौने से ज़्यादा देर नहीं खेलती, फिर उसे फेंक देती है और नई चीज़ की तलाश में। बिहेवियर प्रॉब्लम इन चिल्ड्रन। 10वां रूब्रिक है ब्रेकिंग थिंग्स, डिजायर टू ब्रेक थिंग्स। एक और रूब्रिक है फियर बिट्रेड ऑफ बीइंग, मतलब यहाँ क्लिनिक में वो ऐसा बर्ताव कर रही है जैसे तो वह हम लोगों के बीच में फंस गई है। घबराहट के कारण उसकी शक्ल बिल्कुल रोने वाली हो रही है, हालांकि वो खेल रही है, सही ढंग से जवाब ही नहीं दे पा रही है, जबकि यहाँ पर उसके लिए केवल मैं ही एक अनजान व्यक्ति हूँ, बाकी उसके सारे रिश्तेदार उसके साथ आए हुए हैं, फिर भी घबराई हुई है। तो अंतिम रूब्रिक जो ये 12वां रूब्रिक है फियर ऑफ बिट्रेड ऑफ बीइंग, ये ही इसी को मैंने ज़्यादा महत्व दिया है, बाकी सारे रूब्रिक तो आपको समझाने के लिए लिखे हैं जो कि इस दवाई से मिलते नहीं हैं। तो इसको हायर एमएस 30 फियर बिट्रेड ऑफ बीइंग के ध्यान में रख के दी गई है। तो ये 1 अगस्त 2011 को दवाई दी गई थी। अब ये दोबारा 1 अगस्त 2011 को लौट के आते हैं। तो माँ बच्चे को बोलने के लिए उकसा रही है कि भाई तू खुद डॉक्टर को अपनी परेशानी बता, पर बच्चा तो माँ की तरफ इशारा कर रहा है कि माँ बताए। डॉक्टर साहब को बता कि खांसी आती है। रोगी यानी बच्चा बोलता है अब खांसी 2-3 बार आती है। डॉक्टर, क्या पहले भी 2-3 बार आती थी या ज्यादा बार आती थी? ज्यादा आती थी, अभी तो बहुत ज्यादा खांसी आती है। तो मैं पूछता हूँ उल्टी कैसी आती है? उल्टी भी बहुत ज्यादा आती है। ये बातें तुम्हें किसने बताई हैं कि उल्टी और खांसी बहुत ज्यादा आती है? क्योंकि पहले तो जिस आई थी बोलती नहीं थी। पापा ने बताया मुझे। बेटा तुम्हें अपने आप पता नहीं लगता कि उल्टी और खांसी कितनी आती है? रोगी बहुत ही आत्मविश्वास से बोलती है, मैं दवाई लेने आई हूं खुद, इसका मतलब है मुझे सब पता लगता है। तो अच्छा बताओ आपको क्या हुआ? अब बच्चा बिना किसी डर के मेज पर रखी हुई सारी चीजें छेड़ रहा है। तो माँ इसके बताती है मैं इसको रात में करीब 10 बजे सुलाती हूँ और सुबह 6 बजे भी ये बड़ी मुश्किल से उठती है। सुबह उठते ही रोना शुरू कर देती है। इसको कितने भी प्यार से उठाओ, कोई भी चीज दो जो इसे पसंद है वो भी इसके सामने रख दो, फिर भी सुबह उठते ही ये रोना शुरू कर देती है। इसका कार्टून में इतना ध्यान अटका हुआ है कि आंख बाद में खोलेगी और शोर मचाना शुरू कर देगी कि मम्मी कार्टून लगाओ यानी टीवी चलाओ। तो मैं बच्चे को डराता हूँ, ये हमेशा कार्टून देखती है इसीलिए तो इसकी खांसी सही नहीं हो रही है, पर बच्चे के ऊपर मेरी बात का कोई असर होता नहीं है। तो माँ कहती है दिन में ये कार्टून देखती रहती है, कुछ खाती नहीं है। तो मैं कहता हूँ बेटा तुम स्कूल से लंच खाकर आती हो क्या? बच्चा बहुत जोर से पूरे आत्मविश्वास से कहता है खाकर आती हूँ, जबकि माँ कह रही है कि नहीं खा के आती है। तो अभी ये ठीक से खाना खाने लग गई है क्या? मैं मम्मी से पूछता हूँ। बच्चा माँ को बीच में ही टोकता है, यानी माँ को बोलने का मौका नहीं देता है। मम्मी जब मुझे खांसी आती है ना मुझे यहाँ पर दर्द होता है। बच्चा गले पर हाथ लगाकर बताता है कि यहाँ दर्द होता है। तो इसकी माँ कहती है ठीक से डॉक्टर साहब को बताओ तो फिर वो आपको अच्छी दवाई देंगे। तो बच्चा डॉक्टर को अपने गले पर हाथ रखकर बताता है मुझको यहाँ दर्द होता है। क्या आपको स्कूल में भी दर्द होता है यहाँ पर? हाँ होता है। क्या फिर आप मैडम को बताती हो कि आपको यहाँ दर्द हो रहा है? नहीं। तो मैं पूछता हूँ क्यों नहीं बताती मैडम को? मैडम इसमें क्या करेगी? जब मैं इससे पूछता हूँ कि भाई तू क्यों मैडम को नहीं बताती है, तो कहते तो मैडम इसमें क्या कर लेगी? मैडम क्या तुम्हारे मुंह में पट्टी रख देगी? मतलब ये कह रही है कि मैडम क्या मेरे मुंह में पट्टी रख देगी जो खांसी ना आए? ये इसका है बदतमीजी भरा जवाब। मैडम इसमें क्या कर लेगी? मतलब यह है कि मैडम क्या कर लेगी तो मैं उसको क्यों बताऊं? वो क्या मेरे मुंह पे पट्टी रख के खांसी रोक देगी? अगर मैडम पट्टी नहीं लगाएगी तो बेटा वो आपको कुछ दवाई तो दे ही सकती है ना। मैं इसको थोड़ा और नरम होके पूछता हूँ इससे। मैं इसकी माँ जो बताती है जो आपने दवाई दी थी वो बिल्कुल उससे बिल्कुल ये ठीक हो गई थी।
पर अब फिर कुछ दिनों से ये समस्या शुरू हुई है। अभी खांसी है पर पहले से खांसी काफी कम है इसकी। तो बच्चा तुरंत देता है, बच्चा तुरंत तेजी से बीच में बोलता है मैं रात को भी खांसती हूँ। तो रात को ये खांसी अब ज्यादातर ठीक रहती है इसकी। नहीं नहीं मैं रात को खांसती हूँ, तू झूठ बोलती है। अब बच्चा माँ का विरोध कर रहा है। तो कहता हूँ रात को बेटा खाना खाते हो आप? हाँ रात को मैं खाना खाती हूँ। क्या खाती हो रात को? आलू की सब्जी, रोटी, बस। और दिन में क्या क्या खाती हो? बच्चा बहुत ही निडरता पूर्वक अब सभी सवालों का बड़ी डिटेल में जवाब दे रहा है। माँ अगर बीच में उसकी बात काटती भी है तो उसको ये रोक देती है और झूठ बोलती है, तू मैं ऐसा करती हूँ वैसा करती हूँ। तो यानी माँ की बात को भी ऊपर चलने नहीं देती है। यानी इसके स्वभाव में एकदम बदलाव आ गया। माँ कहती है इसकी खांसी तो बहुत कम हो गई है, फिर भी अभी थोड़ा बहुत आ रही है। तो बच्चे को खांसी ठीक होने के साथ साथ जो इसके स्वभाव में बहुत ज्यादा बदलाव आ गया है, उसका डर पूरी तरह से निकल गया है। वो बहुत ही निडरता पूर्वक बहुत ही खुल के बातें कर रही है। स्वभाव में जो सकारात्मक बदलाव आना ही सही इलाज क्योर होता है, ना कि केवल शरीर के लक्षणों में का हट जाना। तो खांसी सही होना कोई इलाज नहीं है, बल्कि खांसी के साथ साथ उसका मन भी बदलना चाहिए पॉजिटिव साइड में, तो वो इलाज होता है। तो ऐसा इसके साथ हो गया है। तो सही सिमिली में होगा तो शारीरिक और मानसिक दोनों अवस्थाओं में परिवर्तन आएगा। धन्यवाद।